हमें हिचकी क्यों आती है? हमें अचानक से हिचकी आनी शुरू हो जाती है और दिमाग में घूमने लग जाता है कि कहीं कोई याद तो नहीं कर रहा। तुझे कौन याद करेगा भाई, सपने से बाहर निकल जा। लेकिन साइंस कहती है याद बात को छोड़, पेट के अंदर देख क्या हो रहा है। असल में हिचकी आती है जब हमारा डायफ्राम यानी कि सांस लेने वाली मसल अचानक से सिकुड़ जाती है और उसके साथ ही हमारा वोकल कॉर्ड यानी कि बोलने वाला रास्ता अचानक से बंद हो जाता है, जिससे आता है हमें हिचकी। डायफ्राम कब बिगड़ता है हमारा? जल्दी खाना खाने से, बहुत स्पाइसी खाना खाने से, ठंडा गरम एक साथ ले लेने से, मतलब कि खाने से। अगर इनमें से कोई काम तू नहीं कर रहा और फिर भी तुझे हिचकी आ रही है तो क्रश को कॉल मत कर, डॉक्टर को कॉल लगा भाई। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।